हे एवरीवन, वेलकम बैक टू दी चैनल। आई होप यू आर एब्सोल्युटली फाइन। तो वीडियो में जाने से पहले आप लोगों को मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये ब्लॉग हमारा उतना अच्छा नहीं बन पाया क्योंकि हम लोग को वहाँ ट्राइपॉड ले जाना था, तो हम लोग ट्राइपॉड नहीं ले गए थे। तो अगली बार से हम लोग ट्राइपॉड ज़रूर से ले जाएंगे और वीडियो बहुत अच्छे से बनाएंगे। तो एडिट मैं बहुत अच्छे से करने का कोशिश किया हूँ, तो बताना वीडियो कैसा एडिट हुआ है और कैसा आपको लगा। तो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना चैनल को। ओके, तो चलिए इस ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो अभी हम लोग निकलने वाले, निकल के आएंगे। तो कम से कम कितना घंटा लगेगा कुयेमारी जाने के लिए? कम से कम 1 या 2 घंटे का रास्ता है। 1 या 2 घंटे का रास्ता है। जाते वहाँ आपको मिलते हैं और वहाँ वीडियो शूट करते हैं और फोटो खींचते हैं। उसके बाद आपको मिलते हैं। ओके, जाते हैं। देखो इसके बारे में क्या सुने हम लोग, कोई बताएगा? दीदी कुछ कहना चाहते हैं? कुछ बोलना है? बोलो इसके बारे में बताओ। कौन ट्रेन किया? ट्रेन किया कौन? बेबी उसके दोनों हैं। हाँ। और उसका नाम लड्डू बहुत था इसलिए मेरे से ज्यादा मोटा हो गया। पूरे 7 महीने का है। 1 साल होने को है। 8 फरवरी को उसका बर्थडे है। और फोटो और कुछ बोलता भी नहीं। फोटो खिंचाने के लिए एक ये सही है? सही है, ये सही है। ये पहुंच गए कुयेमारी। क्या ये कुयेमारी का लक्षण दिख रहे हैं। ये लक्षण कुछ सामने में दिखते हुए कुयेमारी का लक्षण और कुछ क्या हो गया? ये है कुयेमारी। इतना पानी भरा हुआ है, इतना पानी भरा हुआ है। देखो ये चुल्लू भर पानी है, इसमें डूब के। तो हम लोग अभी पहुंच गए हैं। तो अभी चलो चलते देखते हैं आगे क्या क्या होगा।
और किसी कुछ करना है? चलो पानी और कुछ बाय पंछी बनूं उड़ती फिरूं मस्त गगन में। पास में आ गया। देखो हेलो फ्रेंड्स, चाय पी लो, चाय पी लो, चाय पी लो, उधर इसका ले दे। To the place I fell in love. I took your hand, my heartbeat started rising. I traveled there, looking around.